शिफ्ट है अपने पास में, इसके अंदर मीटर में प्रॉब्लम है। और क्या प्रॉब्लम है आपको दिखाता हूँ। देखिए इग्निशन बंद है और इसका मीटर देख लो कौन सा मीटर किस जगह पे है। मैं इसका इग्निशन ऑन करता हूँ। ये देखिए फ्यूल मीटर, ये अपने औकात से बाहर जा रहा है भाई। अच्छा, हमको सिखा रिया है। एफ तक फुल पर, इसको बोलते हैं औकात से बाहर जाना। ये देखिए इग्निशन बंद पे अपनी औकात पे है। और जैसे इसका इग्निशन ऑन करेंगे ये अपनी औकात से बाहर निकल जाएगा। आपको तो इसको लाते हैं इसकी औकात में, वापस खोलना पड़ेगा भाई इसका मीटर, फिर आगे अपनी औकात पे है। दिखाते मैं आपको खोल के। मीटर खोलने के लिए सबसे पहले हमें ये उसका ऊपर वाला बक्स खोलना पड़ेगा भाई, ये वाला। इसके दो नीचे वाले नट पे खोल देते हैं। ये वाला कपलर बाहर निकाल के मैंने निकाल लिया मीटर को बाहर। और इसका ये अलाइनमेंट मिलाना भाई, इसका मीटर का अलाइनमेंट आउट हो चुका है। इसको ओपन करके दिखाते हैं, चलते हैं अंदर। चल तो दोस्तों ये हो गया अपना तैयार मीटर। अब इस बात को लगा के चेक करवाते हैं आपको गाड़ी में। ये पहले यहाँ था एफ पे, ये अपने ई पे। अब ये इसमें आपको एक बार लगा के चेक करवा देते हैं क्या प्रॉब्लम जो थी वो सॉल्व हुई है या अभी है। वही पकड़ा ठीक। तो दोस्तों ये हो गया तैयार अपना मीटर। ये अब देखिए ये अपने आ गया औकात पे। देखिए पहले औकात से बाहर निकल रहा था क्या पहले औकात से बाहर निकल रहा था। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। पर अभी आ गया अपने अब इसको करते हैं वापस फिटिंग।
दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नया लेके आपके लिए।